सो जी पार्ट 2 स्टार्ट हो चुका है। इसका सेटअप बना रही हूँ मैं अब। तो ट्राइपॉड भी ले आई हूँ मैं। पहले तो इसको उठाते हैं, इनको उठा के ना फ्लोर पे रखती हूँ। पहले इनको ही रख रही हूँ मैं, जमा रही हूँ अच्छे तरीके से। इससे ज़्यादा तो कुछ ड्राई होगा ही नहीं छत पे। सो अच्छा है कि मैं इसी की वीडियो बना लूँ। अभी कुछ टेक्सचर हैं मेरे जो बने नहीं है और मैं उनको प्रिपेयर करूँगी अभी। बस मुझे ये हो गया था ना कि छोटे छोटे टेक्सचर जितने भी हैं वो बन चुके हैं। सो वो ही ड्राई नहीं हो रहे थे, तो मैंने सोचा क्या फ़ायदा आगे और बनाने का। पर अब मैं बना लूँगी उनको। इसको यहाँ रखते हैं और ये कुछ और भी चंक्स बचे हुए हैं, इनको भी रख लेते हैं। ठीक है, ये ग्लास होए नहीं है ड्राई, मेरी कोई गलती नहीं है गाइस इनमें। इसका भी सेटअप टूटी हुई शेप नहीं अच्छी लगती मुझे। यहाँ पे आ जाओ गाइस। यहाँ पे ना मुझे क्लीनिंग कर लेनी चाहिए थी, मैंने करी नहीं। अभी मैं लाके साइडों से कर लेती हूँ ब्रश से। बताओ अगर जो इतनी छोटी शेप भी नहीं सूख रही तो कैसा मौसम होगा। माय गॉड। एक शेप यहाँ रख लेते हैं, इसको ऐसे रख लेते हैं। ठीक है, इसकी क्रम्बलिंग कर लेते हैं हम। ये मुझे लगता है और गिल्ले हो गए हैं ये ओस में, कुछ साउंड आ रहा होगा। ठीक है, मैंने सोचा था इसकी फोमी वाटर में क्रम्बलिंग करूँगी इस टेक्सचर की, पर बहुत ठंडा पानी है तो हम इस टेक्सचर की क्रम्बलिंग ना ड्राई ही कर लेंगे। ये मैं टब सुखा रही हूँ। आई होप यार आवाज़ आ रही ही हो आप लोगों को। ठीक है, सो ये हमने कर लिया। अब 1 बाय 1 मैं इसमें डालती हूँ शेप्स। ये हम ब्लॉग में ही क्रम्बल करेंगे। लो जी, टूट भी गई। ओहो, अभी ना शोर है, इस करके मैं अभी नहीं कर रही। वेरी गुड, एनो कहते ने। इसका एक बढ़िया सा हम लेते हैं थंबनेल। ये सोच रहे हैं बेचारे क्या कर रही है ये।
सोचने दो। पता है पिछली बार मैंने क्या किया था कि मैंने ना देख लिया था कि सर्दियों में टेक्सचर सूख नहीं रहे, ड्राई नहीं हो रही, वीडियोस नहीं बन रही, तो मैंने पिछली बार ना क्रश करके टेक्सचर बनाया था। रेड डॉट होगी जैसे, या फिर स्टोन वाले हो गए, ग्रिटी सैंड सीमेंट हो गए। पर इस बार तो इतनी वो है ना ठंड कि ईंट पकड़ते हाथ ही मेरे ठुटर जाते हैं। सो इस बार क्रशिंग भी नहीं हो पा रही। और इस बार मैंने मॉनसून का फ़ायदा उठाया था, मॉड आर्ट बना के ये रही। ठीक है, अब विंटर्स का भी फ़ायदा उठाऊंगी और टेक्सचर कुछ ऐसे प्रिपेयर करके जो अब प्रिपेयर हो जाए, बाद में तो टाइम नहीं मिलता। धूप निकलनी स्टार्ट तो हो गया है, देखो दिख रहा है, आई होप दिख गया हो। ठीक है, 1 2 3 नहीं 1 2 3 4 5 मेरे बड़े बड़े टेक्सचर हैं ऐसे जो अभी बनेंगे। ठीक है, और वो जो मैंने टब में लगाया है उसको मिला के 6। अगर जो उसकी आज या कल में वीडियो रिकॉर्ड होगी तो फिर वो भी हो जाएगा वीडियो बनाने शेप बनाने लायक। 6 टेक्सचर हैं जो नहीं बने। ठीक है, कोशिश करती हूँ, देखती हूँ, बनाती हूँ, और बस यही हाल है। इसका भी सेटअप करने की सोच रही थी मैं, करते हैं इसका भी सेटअप। ठीक है, ओके बाय।